हेलो दोस्तों, क्लास विद एजुकेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो उन व्यूअर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जिन्होंने एमपी सीपीसीटी 2020 जुलाई का फॉर्म भरा हुआ है। क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम है कि एमपी सीपीसीटी में आपके दो सेक्शन आते हैं। पहले सेक्शन में आपका आता है एप्टीट्यूड यानी कि मैथ्स और कंप्यूटर वर्क से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आते हैं और सेकंड पार्ट आपका स्किल टेस्ट का होता है। स्किल टेस्ट में आपके दो सेक्शन होते हैं। एक सेक्शन में आपका हिंदी का होता है यानी कि हिंदी टाइपिंग का, और सेकंड वाला आपका इंग्लिश टाइपिंग का। और दोस्तों ऐसा कि आप सभी को मालूम है कि इंग्लिश टाइपिंग में आपकी स्पीड चाहिए होती है आपको 30 वर्ड पर मिनट की, और आपको हिंदी की स्पीड चाहिए होती है 20 वर्ड पर मिनट की। अगर आपकी स्पीड इससे कम होती है तो आप डिस्क्वालीफाई माने जाते हैं। तो दोस्तों आज आपको जो वीडियो लेके आया हूँ, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपको किस कीबोर्ड से प्रैक्टिस करनी चाहिए स्किल टेस्ट के लिए, जिससे कि दोस्तों आप क्वालिफाई कर सकें। दोस्तों आज इसी की अनबॉक्सिंग करने के लिए आपके सामने एक कीबोर्ड लेके आया हूँ। जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं, आपके सामने जो कीबोर्ड है इसको हम ओपन करते हैं। तो दोस्तों ऐसा कि आप देख पा रहे होंगे आपके सामने जो कीबोर्ड है ये हमारा लॉगिटॉक एशिया पैसिफिक लिमिटेड कंपनी की कीबोर्ड है। दोस्तों ये कीबोर्ड जो है काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। इसका आप मॉडल की बात करें, मॉडल आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ K120 कोडेड कीबोर्ड। ठीक है दोस्तों, तो ये कीबोर्ड जो आपके सामने अभी ओपन करने वाला हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी अच्छे कीबोर्ड जो कि आप स्किल टेस्ट के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों इसको हम ओपन करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपके सामने जो कीबोर्ड है आपका लॉगिटॉक कंपनी का जो मैंने बुलवाया हुआ है आपको दिखाने के लिए। काफ़ी अच्छा कीबोर्ड आप इसे देख पा रहे होंगे। ये आपका USB कीबोर्ड है। ठीक है, तो इसे हम ओपन करते हैं, दिखाते हैं आपको। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं आपके सामने कीबोर्ड है, काफ़ी अच्छे कीबोर्ड। आप इसकी बटन देखेंगे एकदम सॉफ्ट बटन है। और दोस्तों एक ऐसा कीबोर्ड जो कि आपको एग्जाम हॉल में देखने को मिलेगा, मतलब कि इस कंपनी का भले ना मिले लेकिन आपके सामने कीबोर्ड देखने को मिलेगा आपको एग्जाम हॉल में। उसकी बटन जो होंगी आपकी एकदम सॉफ्ट, एकदम ऐसी उभार वाली बटन होगी, ना कि आपकी और अदर कीबोर्ड के। ऐसे दोस्तों ऐसे आपने डेल का कीबोर्ड देखा होगा, डेल के कीबोर्ड में दोस्तों आपकी बटन जो होती है एकदम मतलब कि आपकी जो प्लेन होता है इससे लगी हुई होती है, लेकिन दोस्तों इसकी बटन जो आपकी उभार वाली यानी कि ऊपर उठी हुई बटनें आपको देखने को मिलेंगी। और दोस्तों कीबोर्ड आपका काफ़ी सिंपल कीबोर्ड, इसमें आपकी एक्स्ट्रा कोई बटन नहीं दी गई जो कि आपको स्किल टेस्ट के लिए आवश्यक होती है टाइपिंग के लिए। उस वही की बटन बस आपको इसमें देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं आप बाय कर सकते हैं, या फिर आप किसी और कीबोर्ड से टाइपिंग करना चाहते हैं HP वगैरह से, आप उससे भी टाइपिंग के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।